अमीर घर का बच्चा उठा लिया, 50 लाख मांगूंगा। हेलो, किडनैपर जैब स्पीकिंग। तुम्हारा बच्चा मेरे पास है। कोई बात नहीं भैया, शाम 6 बजे तक छोड़ दीजिए, ट्यूशन जाएगा। चिज्जी दिलबान नहीं लाया हूँ मैं, इसे किडनैप करा मैंने। अजय कौन है? ला इधर फोन दे। हेलो, तुम्हारा लौंडा मेरे पास है। अगर मेरी बात नहीं सुनी तो मैं इसके 2 टुकड़े कर दूंगा। ए जी 8 टुकड़ों को कह दो, सब रिश्तेदारों में बट जाएगा। अरे सब में पार्टी फिर रही है, तेरा इनाम में निकला है। अरे गुंडा भाई माफ कर दो यार। देखो मुझे पैसे नहीं मिले तो मैं इसके 4 टुकड़े कर दूंगा। ले अभी 2, अब 4 कह रहा है। देखियो तुम, ये शाम तक पूरा लौंडा खराब कर देगा। कहाँ फंस गया यार मैं। गुंडा भाई एक बार और माफी दे दो, जे पागल।